Assalamu alaikum, welcome back another video. So today we are going to the Dubai Desert Safari Park. मेरा जो पसंदीदा है वो वाइट शो है। मतलब एक आदमी जो आग को ऐसे घुमाता फिराता उड़ाता है, मुंह से भी आग निकालते हैं जैसे वो ड्रैगन करता है। ठीक वैसे ही। फाइनली हम डेजर्ट सफारी में पहुंच चुके हुए हैं। अभी चंद ही मिनट में हमारा जो है वो शो शुरू होगा, तो हम इंशाल्लाह वो भी देखेंगे। लेकिन अभी आपने देखा गाड़ी में कितनी मुश्किल से आई, कितना मुश्किल सफ़र था। बहुत मज़ा तो आया हमें, लेकिन मानो कि ऐसा फील हो रहा है बच्चे सारा सामान फिर चुका हुआ है। वेगन में हमने जाना है, गाने में जाना है। हाँ, तो उसको जो है ना निशान से ये आप देख सकते हो इधर कितना खूबसूरत जो है मंजर है। यहाँ पे ज़बरदस्त ठंडी हवाएं चल रही हैं। यहाँ पे आके ज़रा फील हो रहा है कि हर किसी दुबई में भी ठंड पड़ सकती है। तो आप देख सकते हो।